तो हमारा प्रयास तो शांति बनाए रखने का ही है लेकिन अगर पाकिस्तान को ये बात समझ में नहीं आती है तो जिस भाषा में उनको समझ में आती है जैसे मैंने पहले कहा था कि जवाब बहुत करारा दिया जाएगा। तो तो मैंने तो कहा है मीर साहब के यू डिक्लेयर अ डिप्लोमेटिक इमरजेंसी अच्छा हम फजूलियात में वक्त ना करें इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के, के आईजी ने पाकिस्तान को ओपनली वार्न किया है कि पिछले नवंबर के मंथ में तो सी खिलाफ वर्जी की गई है और अगर अब ऐसा हुआ तो करारा जवाब दिया जाएगा अब ज्यादा है ये मुझे मैं इस पर भी बात नहीं करना चाह रहा लेकिन अगला साल जो है उसकी उसके बारे में जो बात कही जा रही है वो ये है कि शायद हालिया तारीख का सबसे सख्त साल होगा वहां पे बीस रुपए किलो आटा ले रहे हैं और इधर आके वो डेढ़ सौ तो कभी नहीं आएंगे कभी नहीं आएंगे। और जंगे माशी बहरान बड़ी तादाद में आ, लपेट मतलब अभी से हमने पिछले कम से कम बीस साल इस कौम को पढ़ाया है कि जिहाद करना है तो अब जिहादियों को हमने करार देना है दहशत गर्द

उनको डीएक्टिवेट भी किया करना है तो कीजिए इंडियन बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्सेस के आईजी ने पाकिस्तान को ओपनली वार्न किया है कि पिछले नवंबर के मंथ में अगर बात की जाए तो तीन दफा अटैक किया गया है एलओसी पे कश्मीर एलओसी पे सीज फायर की खिलाफवर्जी की गई है और अगर अब ऐसा हुआ तो करारा जवाब दिया जाएगा पाकिस्तानी पब्लिक से बात करेंगे कि क्या वाकई में कश्मीर में एल ओ सी पे सीज फायर की खिलाफ वर्जी पाकिस्तान की साइड से होती है अगर होती है तो क्यों होती है तो हम यहाँ पे कभी कश्मीर का कभी फलस्तीन का नारा लगाते हैं जी बहुत जुल्म हो गया ये हो गया वो हो गया अभी कश्मीर की बात करें रिसेंटली इंडिया जो बीएसएफ है उनकी उधर से उनके बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स उनके आईजी ने ये स्टेटमेंट दी है कि हम करारा जवाब देंगे क्योंकि नवंबर में तीन बार उनकी तरफ से ये कहा गया कि भाई सीज़ फायर की खिलाफ वर्जी कश्मीर में की गई है पाकिस्तान की तरफ से क्या कहेंगे ये कश्मीर के इश्यूज के ऊपर आप क्या ओपिनियन रखते हैं एज ए पाकिस्तानी यूथ एज ए पाकिस्तान के जो स्टूडेंट एज अ कश्मीरी मैं सबसे पहले ये बात कश्मीरी है जी जी उन्नीस जबरदस्त सेवन में जो है ना हमारे बबा उजदाद वहाँ से हिजरत करके पाकिस्तान में आए थे ठीक है। तो मैं ये कहना चाहूंगा कि हमारी पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है ये सिर्फ बड़के मार रही है और बातें करती है उसके अलावा ये कुछ भी नहीं करती छिहत्तर साल में छिहत्तर साल में उन्होंने कुछ नहीं किया हमारी आर्मी दुनिया हमें यही बताया था हमारी आर्मी नंबर वन आर्मी है हमने सातवी बड़ी न्यूक्लियर पावर रखी हुई है लेकिन ये सिर्फ जो है ना नुमाइश के लिए रखी है इनका हमें इस्तेमाल बिल्कुल नहीं करना था हमारा अल्लाह की रात के ऊपर से बिल्कुल यकीन खत्म हो चुका है आप कुछ कहना आपकी तरफ यार पाकिस्तान चाहता नहीं आया कि कश्मीर जो कश्मीर है उसको मिले फ्रीडम क्योंकि बेसिकली बात यह है कि यार छिहत्तर सालों से ये कुछ नहीं कर रहे ठीक है जो हमारी गवर्नमेंट है जो लोग हैं वो सिर्फ लोगों के जज्बात

रिसेंट हमारे नवाजिफ साहब थे काफ़ी लोग थे भाई कश्मीर के मामले पर सब लोग रहे हैं चुप अवाम के जज्बात लूटे हैं स्टार्ट पे गए हैं वो जनाब कहते रहे हैं कि भाई हम ये करेंगे वो करेंगे उनको हमारे कुछ नहीं हुआ भाई कुछ, नहीं कुछ भी नहीं हुआ, नहीं हुआ। ये कश्मीरी हमारे साथ मौजूद हैं मतलब इनके जो बड़े हैं वो कश्मीर से आए थे ये शायद थोड़ा बेहतर जानते हैं एटलीस्ट हमारे से बेहतर जानते होंगे अच्छा मुझे ये बताएं इस टाइम जो कश्मीर की सिचुएशन पाकिस्तान में है पाकिस्तान साइड कश्मीर और इंडिया साइड कश्मीर वहाँ पे टेक्नोलॉजी की वहाँ पे डेवलपमेंट की अगर बात करें मैंने जो खबरों में देख रहा हूँ दिन ब दिन बढ़ती जा रही है वहाँ पे सऊदिया जाके इन्वेस्टमेंट कर रहा है वहाँ पे बड़े बड़े प्रोजेक्ट यू है वहाँ पे जाके इन्वेस्ट कर रहा है हमारे यहाँ के कश्मीर में और उस कश्मीर में फर्क क्या है यही जो आपने जैसा कि आपने बात बताई है यही मेजर फर्क है इसकी वजह सबसे बड़ी जो है ना, हमारी गवर्नमेंट की माशी पॉलिसी है जो वो नाकामी का बहुत बड़ा बायस है हमारा कश्मीर जो हमारे पास है कम अज कम इसको मुकम्मल तौर पर अगर वो सियाती तौर पर भी ऑन कर लेना तो फिर भी ये हमारे लिए हमारी मैशत को बहुत आगे लेके जा सकता है लेकिन उन्होंने उस चीज़ को भी खत्म किया हुआ है ये हमारी गवर्नमेंट जो है ना बस वही जैसे मेरे भाई ने पहले बताया कि ये सिर्फ बढ़ के मारते हैं और इन जहाँ जब भी कोई भी मुल्क जब वक्त होता है ना कश्मीर के साथ या के साथ खड़े होने का तब उस टाइम ये जो है ना बिहाइंड द सीन्स चले तो जाते हैं बड़ी बात ये हम जो मैं हमेशा जब भी कश्मीर का टॉपिक होता है एक सवाल रखता हूँ जवाब नहीं है मैं ये सवाल रखता हूँ कि हमें जो कश्मीरियों से मोहब्बत है हम ये कहते हैं ना जी कश्मीर से बड़ी मोहब्बत कश्मीरियों से बड़ी मोहब्बत जो हमारे साइड पे कश्मीर है उसके लिए हम क्या कर रहे हैं पॉइंट तो ये है कि पहले उसके लिए कुछ कर रहे हैं अपने स्टूडेंट्स को वो तालीम देनी पड़ेगी जिसका उनको फायदा हो जिसके जरिए वो दुनिया में भी जाए ना कि पूरी इंडिया में आपको पता है इंडिया पूरी दुनिया में अपने अपना टैलेंट भेजता है कैसे भेजता है क्योंकि उनका निशाब तालीम इस काबिल होता है आप भी नहीं कर सकते इसमें कोई बुराई नहीं है आप निशाब तालीम बदले इनको टेक्नोलॉजी पे डालें आप ये स्टेप उठाएं और उसके बाद बच्चों को आप जो भी आके बच्चे बाहर जा सकते हैं जो लर्न कर सकते हैं करें इनको छोटे बुनियादों पर कर्जा जात दें या जो भी करें आप सेटअप उनके बारे में सोचें नौजवानों को आप बिजनेस में लेकर आए आप उसके बाद है इम्पोर्ट एक्सपोर्ट की बात होती है आप उस पर तो दें। आपकी ये चीजें हैं आपके पास आप तफरी के नाम पर आप तफरी बहुत कुछ लोग आप, आप जानते हैं कि कितना ये ट्रिलियन का और मिलियन डॉलर्स की कमाई होती है आपकी इंडस्ट्री तबाह है आप इंडस्ट्री को दोबारा स्टेबल करें अब उसके अलावा जो सेहत है पाकिस्तान बड़ा खूबसूरत मुल्क है दहशत गर्दी से उसको पार करे और सेहत के लिए कुछ सर्टन चीज किस्म का माहौल चाहिए

कुछ दोस्त कुछ क्लास फेलोज मेरे ऑस्ट्रेलिया में रहते तो तो मुझे कहते यार किस कंट्री के मैं है बिलीव तो, नहीं कर रहे तो मुझे कहते नहीं यार तुम झूठ बोल रहे हो मुझे खुद यकीन नहीं आ रहा था कितनी खूबसूरत जगह हो सकती है उसके अलावा आपके पास ऑक्युपाइड ऑक्युपाइड भी सवात पे लोग डरते हैं जाते आपका मुल्क में बहुत कुछ कमा कर देगा